Hello buddies, let's open 5D Diamond Painting Kit। तो चलो इसे जल्दी से ओपन करके देखते हैं इसमें क्या क्या खजाना आया है। तो सबसे पहले निकला ये यूनिकॉर्न कैनवस और ये कलरफुल डायमंड्स और ये छोटी सी किट। इसमें निकला है डायमंड पिकर, ट्रे और छोटी सी ग्लू और ये है क्यूट सा फोटो फ्रेम। मैं इसको ट्राई करने के लिए तो बहुत एक्साइटेड हूँ। चलो जल्दी से मिलके बनाते हैं। तो हम इस ग्लू और डायमंड पिकर से सारे डायमंड को पेस्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने ब्लैक डायमंड्स यूज करे। तो ये हो चुकी है हमारी यूनिकॉर्न की आउटलाइन। तो हमें अल्फाबेट्स के हिसाब से डायमंड पेस्ट करने हैं। नाउ आई यूज ई अल्फाबेट। बडीज ये प्रोसेसर बहुत ही टाइम टेकिंग है पर इसे करने में बहुत मजा भी आता है। बडीज अगर आप घर पे बोर हो रहे हो, फ्लाइट, ट्रेन, इवन कार से भी ट्रैवल कर रहे हो, फिर भी आप बोर हो रहे हो तो आप इसे यूज कर सकते हो। ये बहुत सेटिस्फाइंग है और आपका टाइम कब कट जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। बडीज इस 5 डायमंड पेंटिंग किट में बहुत सारे डिजाइन है। यहाँ मैंने यूनिकॉर्न चूज किया है। आप अपनी मनपसंद कोई भी डिजाइन चूज कर सकते हो। बडीज मैं इसको जितना ही बनाती जा रही थी उतना ही ब्यूटीफुल लगने लग रहा था। सो अब मैं यूज करने वाली हूँ ए अल्फाबेट का डायमंड। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ यूनिकॉर्न किस किस को पसंद है और आपके पास यूनिकॉर्न की क्या क्या चीजें हैं। Now I use S alphabet। बडीज ये पेंटिंग पूरी करने में मुझे पूरे 2 days लगे हैं पर कुछ भी बोलो है तो बहुत ही सेटिस्फाइंग। तो अब हम आ गए हैं लास्ट व्हाइट डायमंड पे और व्हाइट डायमंड फिल करते ही ये तो बिल्कुल मैजिक हो गया। तो डायमंड पेंटिंग कंप्लीट होने के बाद हम इसके चारों ओर से कट कर लेंगे और ये देखो मेरी बहन ने इसका आते ही स्वागत भी कर दिया। चलो कोई नहीं, अब जैसा है वैसा ही यूज कर लेते हैं। तो फटाफट से मैंने अपनी पेंटिंग फोटो फ्रेम में फिट कर दी एंड इट्स लुक सो ब्यूटीफुल। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दो।